AVG Gaming, thank you for super chat. राइट बंदे सामने, यहाँ स्पॉट किया था। अप एंड डाउन। डैमेज है हल्का सा। एक फुल स्क्वाड यहाँ पर है। कार आई लेफ्ट साइड से कार आई नॉट 10 मुझे तेरे पे आएगी लेफ्ट साइड। रुक गई। अच्छा यहाँ बैठा हुआ, ठीक है। वन मोर नॉक गाइस, रश करो सामने। वन मोर नॉक। पैर दिख रहे हैं। अच्छा मिलने आया ये। मिलने आया है। ठीक है, नॉक हिम डाउन। गराज बिल्डिंग में नॉक कर दिया पीछे। रेंग रहा है, मारते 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 मारते। गुड गुड। गुड जॉब। खत्म करिए उसको, मैं राइट रोटेट कर रहा हूँ। ठीक है, पेड़ के पास एक ट्री है, वहाँ पे बंदे बैठे हुए हैं। मैं राइट से पूरा प्लान कर रहा हूँ। खत्म। बहुत प्यारा, बहुत। मारते, 3 मार दिया है। छोड़, 4 ही मार दिया। और है उसके पास। I know। मार 1 HP वो 1 शॉट। मैंने खुद से दिया शॉट ब्रो, अभी 1 शॉट कैसे है? ले एक और मारा मैंने, ले। और लेफ्ट से पड़ रही, लेफ्ट से पड़ी, लेफ्ट से पड़ी। हिल वो हिल है ना वहां से। यार निकाल। अरे भाई क्या रुका भाई, नाइस। क्या रुका हो? पिक कर रहा है। नाइस। बॉडी लगाओ सेक। अल्फा बीटीएस डायनामो अजय। कबीर सर, थैंक यू फॉर द स्पॉन्सर। हरप्रीत, थैंक यू फॉर सुपर चैट। वेणु कुमार ओनुगुपति, थैंक यू फॉर द स्पॉन्सर। अबे जोन में वो बंदा है, तुम नहीं हो। हम लोग नहीं है, वो बंदे जोन में। बॉडी लगा उसे, बॉडी लगा उसे, बॉडी लगा। लेवल 3 को बॉडी लगा। नहीं यार अभी हार्ड है, अभी वो उन्होंने पकड़ लिया। मैं थोड़ा आगे जाता हूँ, ठीक है? हाँ आगे जा। 30 सेकंड्स भी है। जा आगे जा यार, निकल के। राइट से आगे जा रहा हूँ। वो राइट वाले स्मोक से दिखेगा, देख तेरे को। हाँ बस उधर से आएगा। एक नॉक एक लास्ट बंदा बचा है बुश में, लेफ्ट साइड। कमिंग। Enemies ahead. लेफ्ट साइड बुश में, लेफ्ट साइड
राइट से आ रहा है, राइट से आ रहा है। पत्थर के पीछे। नाइस नाइस मॉली। नाइस मॉली। मौली से ही मर गया, मौली से ही मर गया हो, जी जी भाई। मौली से ही मर गया बेचारा। ओ भाई साहब। वो देख, चलो बॉडी सीटी लग गया चार्ट में। हैशटैग जीजी इन द चैट बॉयज। अगर आपने बेल आइकन नहीं दबाया, बहुत से लोग सब्सक्राइब कर देते हैं लेकिन बेल आइकन नहीं दबाते, जिससे क्या होता है कि उनको पता ही नहीं पड़ता कि मैं कब लाइव जा रहा हूँ या मैं कब लाइव जा चुका हूँ, मैंने कब वीडियो अपलोड की है, बिकॉज नोटिफिकेशन यूट्यूब नहीं भेजता है। तो गाइस बेल आइकन बहुत इंपॉर्टेंट है। अगर आपने लाइक कर दिया, सब्सक्राइब कर दिया, दैट्स गुड, लेकिन बेल आइकन भी दबा देना।